Have you ever seen in the history that police barging inside a university campus and vandalizing its libraries? I think no civilized community can ever accommodate this act of violence. जिस हिसाब का हिंसा था, जिस लेवल का पुलिस ब्रुटैलिटी था, उसको भूल पाना ये आसान नहीं है। मतलब अभी भी रात को सोते टाइम सपने में वो सब देखता हूँ कि पुलिस टीयर गैस चला रही है, वो दौरा के लोगों को मार रही है, स्टूडेंट किसी तरह से भाग रहे हैं, गिर रहे हैं, किसी के सर से खून निकल रहा है, किसी का हार्ट टूट गया है। उस एक साल होने को है, लगता नहीं है कि एक साल हो गया है। अभी हमें लगता है कि अभी कल की ये सारी घटना है, हम भूल नहीं पा रहे हैं उस सारी चीज़ों को। अक्सर कुछ फ्रेंड्स हैं जो लोग बोलते हैं कि उनको सब ख्वाब में दिखता है कि ऐसे यूनिवर्सिटी में पुलिस है, लाठी चार्ज हो रहा है एंड वी आर स्टक इन सच अ सिचुएशन, तो ये ट्रॉमा ज़िंदगी भर रहेगा। 15 तारीख को जब कैंपस के अंदर पुलिस घुसी, उस मुस्तफा भाई को जब दूसरी बार मिला, उनके दोनों हाथ टूट चुके थे। वो मेरा मुँह देख रहे थे, मैं उनका मुँह देखा, दोनों की आंखों में आंसू थे। उस दिन हम लोग समझ नहीं पा रहे थे कि हुआ क्या। मैंने कहा भैया आपसे तो मैं दिन में मिला, आप कहीं अंदर बैठे हुए हैं, कहीं सैफुल अंदर आकर मारना शुरू किया, पूछा तक नहीं। ये एक बेसिकली विचारों की लड़ाई है और कोई नई लड़ाई नहीं है विचारों की। लगभग 100 साल पूरे हो गए हैं। This is the Maulana Muhammad Ali Johar Marg, which passes through the Jamia Millia Islamia University in New Delhi. Today, it looks like any other road in the national capital. But exactly a year ago, it was the scene of protests against the Citizenship Amendment Act passed by the Government of India. Led by the students of Jamia Millia, what started as a university-level protest soon turned into a wider movement spreading even to other cities after violence against the students. First, the Delhi police fired tear gas on a peaceful protest, and 2 days later, barged into the university campus and lathi charged them, not even sparing the students studying in the library. Library mein matlab kisi bande ne apne haath mein patthar nahi rakha, wo sab bacche pad rahe the, sab dar ke jab andar hum log ghus gaye the to hum logon ne gate band karke aur jo table aur chairs the wo laga diye taki police andar na aa paaye. पुलिस मारती है ना, मतलब हाथ पे या पैरों पे ऐसे मारना चाहिए, वो सिर्फ सर पे अटैक कर रही है। दिस ओनली स्पर्ड द स्टूडेंट्स मोर एंड सून टेंस ऑफ थाउजेंड्स केम आउट ऑन द स्ट्रीट्स इन डिफरेंट टाउन्स। दिस लेड टू द शाहीन बाग एजिटेशन व्हेन प्रोटेस्टर्स मेनली वुमेन सैट ऑन अ बिजी रोड फॉर वीक्स ऑन एंड डिमांडिंग द रिपील ऑफ द CAA, which ended only after the COVID pandemic began spreading. Now, the graffiti is gone and the street is busy with moving traffic. On the first anniversary of that initial process, we talked to the students of Jamia Millia Islamia and social activists on the memories of December 2019 and of the future of the anti-CAA agitation. Even after a year of the police brutality, I still can remember each and everything that happened on that particular day. Have you ever seen in the history that police barging inside a university campus and vandalizing its libraries? I think no civilized community can ever accommodate this act of violence. But the fact is that even after all that, the people who were behind this brutality is not brought before the law. This itself shows that how the state is trying to suppress the voice of dissent with all the available things for them. Beyond the personal experience of the pain and trauma, actually it gave more strength and motivation for the movement against the Anti-Constitutional Citizenship Amendment Act. On the other hand, we can see that the students and activists
who were actively involved in the movement is languishing in the jail, accused of the crime that actually conspired and executed by the ruling party with the support of the state missionaries. From Sharjeel Imam to Umar Khalid, I would like to remember each and everyone who are in the jail. They are our leaders and they will be our leaders. Beyond the celebration of the remembrance of particular incident or a particular day, this is actually an ongoing movement, and we hope to gain that momentum in the near future till the anti-human, anti-Muslim, anti-constitutional citizenship amendment act is revoked. 14 tarikh ko din bhar andolan chala, 15 ke din ye faisla liya gaya ki hum log aaj Gandhi march karenge. और पूरा ओखला उस दिन हमारी सॉलिडरिटी में बंद था. हमारे साथ खड़े होकर ओखला की आवाम ने ओखला को बंद कराया और 15 तारीख को हमारे साथ खड़े होकर उस गांधी मार्च को कामयाब किया. लेकिन 15 को शाम तक मैं समझ नहीं पाया कि जिस प्रकार से एक बैग जो लोग गेट नंबर 7 पे बैठे थे वही बैठे हुए थे. इधर से लोग आगे बढ़ना स्टार्ट हुए धीरे धीरे और 15 को लगभग 3:30 बज रहे होंगे. जब मैं कैंटीन के उधर खाना खाकर लौट कर आ रहा था, मैंने देखा कि आंसू गैस के गोले फूट रहे हैं और वो आंसू गैस के गोले इतने तादाद में हैं कि पूरे ओखला के लोग परेशान हैं. स्टनगन की आवाज़ से धमाके हो रहे हैं. असर की नमाज हुई, असर की अजान हुई, मगरिब की अजान के बाद रूपरेखा बदल चुकी थी. कैंपस के दरवाजे पर एक तरफ कैंपस के गार्ड थे, दूसरी ओर पुलिस. गार्ड बार बार पुलिस को कह रही थी आप कैंपस के अंदर नहीं आ सकते हैं, लेकिन पुलिस ने गेट को तोड़कर अंदर प्रवेश किया. कई छात्र समझ नहीं पाए कि ये हुआ क्या. लाइब्रेरी के अंदर पढ़ रहे छात्र तो बिल्कुल भी इस दुनिया से वाकिफ ही नहीं थे. मुस्तफा भाई जिनका हाथ टूट गया, वो 15 तारीख को सुबह हमसे मिले थे. वो लाइब्रेरी की ओर जा रहे थे. मैंने कहा मुस्तफा भाई पूरा ओखला आज हमारे साथ खड़ा हुआ है, आप हमारे स्टूडेंट होकर यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट होकर हमारे साथ नहीं है. कहे भाई थोड़ा एग्ज़ाम चल रहा है, एग्ज़ाम का वक्त है, कुछ तैयारी कर रहे हैं कंपटीशन की, इसके बाद हम लोग साथ हैं और किस तरीके से आगे बढ़ाना है हम लोग बातचीत करेंगे. वो बेचारे पढ़ने चले गए. 15 तारीख को जब कैंपस के अंदर पुलिस घुसी तो उस मुस्तफा भाई को जब दूसरी बार मिला तो उनके दोनों हाथ टूट चुके थे. वो मेरा मुंह देख रहे थे, मैं उनका मुंह देखा, दोनों की आंखों में आंसू थे. उस दिन हम लोग समझ नहीं पाए थे कि हुआ क्या. मैंने कहा भैया आपसे तो मैं दिन में मिला, आप कहीं अंदर बैठे हुए हैं. कहीं सैफुल अंदर आकर मारना शुरू किया, पूछा तक नहीं. 15 दिसंबर मैं अपने कैंपस में ही थी, जामिया मिलिया इस्लामिया, और अपने दो क्लासमेट्स के साथ हम लोग इधर उधर भाग रहे थे कैंपस से एग्ज़िट करने के लिए, क्योंकि कैंपस के अंदर कंटिन्यूसली वो लोग टीयर गैस छोड़ रहे थे और फायरिंग हो रही थी. फायरिंग की आवाज़ चारों तरफ सुनाई दे रही थी, लाठी चार्ज हो रहा था. फिर हम लोग कैंपस के अंदर, फिर भी ये फील हो रहा था कि ठीक है हमें कैंपस से निकलना है, अपने अपने घर जाना है. लेकिन फिर पुलिस कैंपस के अंदर घुसती है और बच्चों को ब्रूटली मारती है, और इस तरीके से फील नहीं हो रहा था कि वो क्राउड को डिस्पर्स करने के लिए लाठी चार्ज कर रहे हैं. ऐसा लग रहा था कि वो मारने के इरादे से लाठी चार्ज कर रहे हैं. तो ये सारी चीज़ें देख के आप ये सोचिए कि ये वाली ब्रूटैलिटी जो है वो AMU और जामिया में ही क्यों. किसी और यूनिवर्सिटी में कभी ऐसे प्रोटेस्ट होते हैं तो स्टेट फोर्स को नहीं यूज़ किया जाता है बच्चों को डिस्पर्स करने के लिए, एक वॉइस ऑफ डिसेंट को साइलेंट करने के लिए. ये चीज़ें सिर्फ AMU और जामिया में ही क्यों. और अभी एक साल होने जा रहा है, ना ही CAA NRC पे कोई गवर्नमेंट ने एक्शन लिया है. फार्मर प्रोटेस्ट हुए, नेशन वाइड मूवमेंट है, इंटरनेशनली लोग सपोर्ट कर रहे हैं. सो वॉज़ द केस विद CAA NRC, बट उसके लिए गवर्नमेंट वॉज रेडी कि वी कैन हैव एन ओपन डिस्कशन विद द फार्मर यूनियन. बट CAA NRC के टाइम पे जितने भी प्रोटेस्ट हुए, गवर्नमेंट ने कभी भी एक ओपन डिस्कशन के लिए इनवाइट ही नहीं किया. वाई आप एक एंटी कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ बनाते हैं एक पर्टिकुलर कम्युनिटी को मार्जिनलाइज करके, एंड देन यू एक्सपेक्ट कि उसके अगेंस्ट प्रोटेस्ट नहीं होगा. तो दिस इज़ नॉट वॉट डेमोक्रेसी इज़.
13 को जब प्रोटेस्ट शुरू हुआ तो हम लोग कैंपस से चले और कैंपस से कैंपस के ही पास तक रुक गए। एक नंबर पे उन्होंने बैरिकेडिंग कर दी थी तो हम लोग वहाँ पे थे। उसके बाद जब मतलब जैसे कि अमूमन प्रोटेस्ट वगैरह में होता है कि पुलिस पहले बताती है कि आप पीछे होइए या हट जाइए, तो और शुरुआत जो होती है वो लाठीचार्ज से अक्सर हुआ करती है। लेकिन ये मेरे जीवन का ये पहला ऐसा मैं देख रहा था कि इसमें उन्होंने टीयर गैस चलाना शुरू किया तो भीड़ तितर बितर हो गई, जो स्टूडेंट्सों की भीड़। तो कुछ लोग दोनों कैंपस में चले गए, मैं भी कभी इस कैंपस में था कभी उस कैंपस में था। और जो पुलिस का पुलिस ब्रुटैलिटी का जो एक लिमिटेशन होता है, क्योंकि आप एक बैलेंस को बना के भी अगर चलते तो जो पुलिस ब्रुटैलिटी की एक लिमिटेशन उसने उसको क्रॉस कर दिया था और चारों तरफ से ये लगातार टीयर गैस और पत्थर फेंके जा रहे थे। और कुछ कुछ लोगों ने तो ये भी बताया कि स्टंट ग्रेनेड चला जिसमें कि मेटल नहीं होता है और वो चला जिसमें कि कुछ लोगों का हाथ घायल हुआ। मैं 13 तारीख को जामिया में थी, जामिया से हमारा मार्च था पार्लियामेंट का, तो हम लोग जामिया से पार्लियामेंट के लिए जा रहे थे लेकिन गेट नंबर 1 पे बैरिकेड वगैरह सब लगा हुआ था तो हमें वहीं पे रोक दिया गया था। तो मैं जामिया ही थी 13 तारीख को, और 15 तारीख को भी हम जामिया से जब पार्लियामेंट की तरफ जा रहे थे तो हमें सुखदेव विहार रोक दिया गया था, जुलैना की तरफ रोक दिया गया था, बैरिकेड लगा के पुलिस पूरी खड़ी हुई थी। तो फिर हम अपना रास्ता चेंज कर लिए कि हम दूसरे रास्ते की तरफ से जाने लगे, तो माताजी मंदिर मार्ग की तरफ NFC की तरफ जब जाने लगे, और जैसे ही माता मंदिर मार्ग गए चौराहे पे वहाँ पे, और पुलिस आती है और पूरा अचानक से आती है, वहाँ पे कोई बैरिकेड वगैरह कुछ नहीं लगा रहता है, अचानक से पुलिस आती है और तुरंत लाठी शुरू कर देती है, लाठी चार्ज करना शुरू करती है, जितने भी बच्चे रहते हैं मारना शुरू कर देती है। सब लोग अफरा तफरी में भागते हैं, मतलब खुद को बचाने के लिए, जिसको जहाँ भी जगह मिलता है वो छुपते हैं, घरों में कुछ लोग छुप जाते हैं, कुछ लोग कैंपस की तरफ दौड़ते हैं, तो सब लोग भागते हैं इधर उधर। फिर तभी अचानक से हम लोग एक घर में छुपते हैं जिसमें कि हम साथ में 5-6 लोग थे, और हमारा एक साथी रहता है शाहीन, जिसको पुलिस ज़बरदस्ती की, आप सब लोग भी वीडियो देखे ही होंगे कि किस तरीके से ज़बरदस्ती उसको बाहर खींचती है और उसको खींच के ला के उसको मारना शुरू करती है। फिर हम सब लोग बचाने की कोशिश भी करते हैं लेकिन फिर भी काफ़ी शाहीन को चोट आती है, और जब वहाँ पे वहाँ से हम लोग निकलने की कोशिश करते हैं, और जब निकलते हैं तो आते हैं, जब देखते हैं कि आते हैं कैंपस की तरफ वापस दोबारा, तो पूरे रास्ते भर इतनी पुलिस होती है, ऐसा लगता है कि ये कोई कैंपस नहीं है या फिर रोड नहीं है, पूरा छावनी बना हुआ होता है। कैंपस की तरफ देखते हैं तो पूरा धुआं धुआं सा हो जाता है और ऐसा लगता है कि ये कोई फिलिस्तीन वगैरह हो, लगता ही नहीं कि ये दिल्ली का जामिया ही है। हम फिर उसके बाद हमें जामिया नहीं आने दिया जाता है, हम फिर होली फैमिली हॉस्पिटल में चले जाते हैं, वहाँ पे मुझे भी चोट लगी रहती है तो इलाज कराने के लिए हॉस्पिटल चले जाते हैं, और उसके बाद वो हॉस्पिटल में इलाज होता है हमारा। बाकी जब हॉस्पिटल में जैसे ही मैं जाती हूँ तो देखती हूँ कि कुछ देर के बाद सारे बच्चे आना शुरू करते हैं क्योंकि उनको इतनी चोट लगी रहती है। पता चलता है कुछ देर बाद कि कैंपस में पुलिस घुस के बच्चों को मार रही है, लाइब्रेरी में घुस के मारी है, और जो हालत मैंने हॉस्पिटल में देखा था कि किस तरीके से लोगों को चोट आई थी, मैं उसको देख के मतलब अभी भी बहुत अजीब सा लगता है कि हम अगर उस चीज़ को सोचें तो रात में हमें नींद नहीं आएगी। जिस तरीके से उनके हालत, किसी बच्चे के दोनों पैर टूटे हुए हैं, किसी के दोनों हाथ टूटे हुए हैं, तो ये सारा वाक्या सोच के बहुत ही सब लोग एकदम सदमे में थे, एकदम ट्रॉमा में थे और काफ़ी चीज़ों को झेल नहीं पा रहे थे। तो 30 पुलिस वाले थे और मेरे साथ एक और स्टूडेंट था, तो हम दो लोग थे और तो वो 15-15 करके हम लोगों को, मात्र 15 मतलब एग्जैक्ट फिगर नहीं बता रहा हूँ मैं, 15-17 इस तरह से समझ लीजिए। तो हम लोगों को बाथरूम से निकाल करके मारा, और मारते वक्त वो भद्दी भद्दियाँ गालियाँ दे रहे थे और लगातार जो है पाकिस्तान से जोड़ने की कोशिश कि तुम आतंकवादी हो, और माँ बहन की गाली तो आम लफ्ज हो गया था उस दिन पुलिसों का कैंपस के अंदर में। फिर वहाँ पे मैं किसी तरह से वहाँ से निकल रहा तो मैं हॉस्टल गया, तब तक मेरा सर फट गया था। फिर वहाँ पे हॉस्टल जाने के बाद कुछ लोगों ने एम्बुलेंस को फ़ोन किया, तो बहुत देर बाद एम्बुलेंस को कैंपस में आने दिया पुलिस ने, तो फिर एम्बुलेंस आई तो मैं वहाँ से अलसिफा हॉस्पिटल गया। सो इस किस्म का ट्रॉमा हम लोगों के ऊपर है, अक्सर कुछ फ्रेंड्स हैं जो लोग बोलते हैं कि उनको सब ख्वाब में दिखता है कि ऐसे यूनिवर्सिटी में पुलिस है, लाठी चार्ज हो रहा है, एंड वी आर स्टक इन सच अ सिचुएशन, तो ये ट्रॉमा ज़िंदगी भर रहेगा। दिस इज़
नोवेयर अ थिंग कि जो डेमोक्रेसी में हो कि एक कैंपस के अंदर, यूनिवर्सिटी कैंपस के अंदर स्टूडेंट्स अपनी बात रख रहे हैं तो उनसे आप आके बात नहीं कर रहे हैं, उन पर लाठी चार्ज कर रहे हैं, उनको साइलेंट किया जा रहा है, कोई भी ये कहीं का इंसाफ नहीं है, ना ही ये कोई तरीका है। उस एक साल होने को है, लगता नहीं है कि एक साल हो गया है। अभी हमें लगता है कि अभी कल की ये सारी घटनाएं हैं, हम भूल नहीं पा रहे हैं उस सारी चीज़ों को। और इस चीज़ को लेके हमारे जो मानसिक स्थिति का जो हाल हुआ है वो हम बता नहीं सकते हैं कि जामिया में जो दिसंबर में वो सारी चीज़ें हुई, उसके बाद कोरोना आ गया और हम सब एकदम ट्रॉमा में हैं, उस चीज़ से बाहर ही नहीं निकल पा रहे हैं कि हम निकलने की कैसे कोशिश कर रहे हैं। और सारी चीज़ें एकदम परेशान से किए जा रही हैं। कभी कभी रातों में हमें अचानक से सपने आते हैं कि हम कैंपस में बैठे हैं, अचानक से कोई आके, पुलिस आके हमारे ऊपर लाठी चार्ज कर रही है, हम किसी प्रोटेस्ट में हैं, पुलिस आके लाठी चार्ज कर रही है, या फिर हमारे किसी साथी को मारा जा रहा है। तो अब एक डर का माहौल सा बन गया है कि हम उस चीज़ को खुद से बाहर नहीं निकाल पा रहे हैं, कि तभी कोशिश कर रहे हैं लेकिन बाहर नहीं निकाल पा रहे हैं। और हम इस पर किसी से बात भी नहीं कर सकते, क्योंकि जितने लोग से बात करते हैं तो जो जामिया के हैं वो उस चीज़ को खुद ही झेल रहे हैं। तो एक साल होने को है लेकिन हम उस चीज़ से भी बाहर नहीं निकल पाए हैं, कोशिश तो खुद कर रहे हैं लेकिन नहीं निकल पा रहे हैं। देखिए, अगर हिंसा को अगर थियोरेटिकली देखें तो मैं दो तीन तरह की हिंसा समझता हूँ। एक तो आप फिजिकल वायलेंस करते हैं, इकोनॉमिकल करते हैं, और जो सबसे खतरनाक होता है वो मेंटल होता है। तो यहाँ फिजिकल और मेंटल दोनों था, और उससे निकल पाना, क्योंकि यूनिवर्सिटी कैंपस स्पेस में आने के बाद अगर कहीं भी सबसे ज़्यादा सुरक्षित महसूस करता हूँ तो कैंपस में करता हूँ। लेकिन ये सारी धारणाएँ जो थी उस दिन टूट गई, और जिस हिसाब का हिंसा था, जिस लेवल का पुलिस ब्रुटैलिटी था, उसको भूल पाना ये आसान नहीं है। मतलब अभी भी रात को सोते टाइम सपने में वो सब देखता हूँ कि पुलिस टीयर गैस चला रही है, वो दौरा के लोगों को मार रही है, स्टूडेंट किसी तरह से भाग रहे हैं, गिर रहे हैं, किसी के सर से खून निकल रहा है, किसी का हार्ट टूट गया है। तो ये सब अभी भी सपने में आता, और वो खौफनाक सपने की तरह था जो हकीकत में बदल गया। और वो मुझे नहीं लगता कि इससे निकल पाना अभी भी पॉसिबल है। अब तक मैं तो नहीं निकल पाया हूँ, और आने वाले दिनों में भी मैं कभी निकल पाऊंगा ये मैं कह नहीं सकता। मतलब आने वाले दिनों में ये अगर देखा जाएगा कि यूनिवर्सिटी स्पेस में इस तरह की ब्रुटैलिटी किताबों में मैंने थोड़ी बहुत पढ़ी थी, जो ढाका यूनिवर्सिटी में एक आध बार हुई थी और कुछ कुछ जगहों पे और हुई थी, लेकिन ये सामने से देखना ये जिंदगी का सबसे खराब पल था जिसको कि हम कभी नहीं भुला पाएंगे। इन द लास्ट फ्यू डेज इंडिया इज विटनेसिंग अनदर मैसिव मूवमेंट, दिस टाइम बाय द फार्मर्स अगेंस्ट 3 कंट्रोवर्शियल फार्म लॉज दैट हैव बीन पास्ड बाय द गवर्नमेंट। We talk to Harsh Mandar, a social activist, on the similarities and dissimilarities between these two protests. ये एक basically विचारों की लड़ाई है, और कोई नई लड़ाई नहीं है विचारों की। लगभग 100 साल पूरे हो गए हैं, गांधी जी 100 साल से थोड़े पहले आए और उन्होंने आज़ादी की लड़ाई की जिम्मेदारी की रहनुमाई की। और वो एक कल्पना थी कि इस देश में सब मजहब के लोग, सब जाति के लोग हर तरह से बराबर के नागरिक होंगे। वो एक कल्पना थी देश के लिए, और वही डॉक्टर अम्बेडकर के संविधान में भी हमें मिला। लेकिन वही 100 साल पहले सावरकर जी ने हिंदू महासभा की गठन की, 1925 में आरएसएस की गठन हुई, और उनकी एक कल्पना थी कि ये देश हिंदुओं का होगा। बहुत स्पष्ट रूप से नहीं कहा जाता है कि कास्ट हिंदूज का होगा, लेकिन बेसिकली कास्ट हिंदूज इस देश, ये देश उनका है। और जो रिलीजियस माइनॉरिटीज हैं, खास करके मुस्लिम और जो क्रिश्चियन हैं, जिन्हें वो मानते हैं कि इस देश के बराबर के हकदार वो नहीं हैं और कभी नहीं होने चाहिए, उनके खिलाफ एक उनका निरंतर ये इन 100 सालों में नफरत का एक राजनीति भी चली, एक सामाजिक सोच भी चला उनकी शाखाओं के माध्यम से उनके। और मैं मानता हूँ कि ये एक डिसाइसिव फेज जिसको कहते हैं, उस लड़ाई में हम पहुँचे हैं। और नरेंद्र मोदी जी के पहले 5 सालों में मुझे लगता है कि उन्होंने दो चीज़ें इनफैक्ट अकम्प्लिश की, एक राजनीतिक तौर पे कि मुसलमानों के बिना भी हम जीत सकते हैं, और ना सिर्फ जीत सकते हैं, हम पूरा मेजॉरिटी ला सकते हैं, और
हम कुछ भी और ना करें तो हमें और भी ज्यादा वोट मिलेंगे। तो 37.6% वोट शेयर 2019 में बताते हैं, उसमें से 36% हिंदुओं का है। देश कितना बटा है और इसमें दलित भी हैं, हर तीसरे दलित ने भी बीजेपी के लिए वोट किया, तो वो एक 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 है। तो बेसिकली फर्क इसलिए है कि वो मानते हैं कि एंटी सीए प्रोटेस्ट बेसिकली मुस्लिम्स और जो सेक्युलरिज्म पे जिन लोगों का यकीन है उन्होंने किया, और वो इनकी विचारधारा के हिसाब से ये दोनों किस्म के लोग इस देश के बराबर के नागरिक हैं नहीं, हक उनको नहीं है, देश के प्रति उनकी वफादारी नहीं है, और उन्हें हमें हर तरह से दबाना होगा उनकी आवाज़। अब देश के किसान बराबर के नागरिक ना हो, ये एक आइडियोलॉजी अगर होगा तो 70% लोग इस देश में गांव में रहते हैं, वो पॉसिबल नहीं है। तो हालांकि अभी तक भी जो उनका, क्योंकि मुझे लगता है कि उनके जो बड़ा प्लान है वो एक तरफ है कि देश ये एक हिंदू राष्ट्र बने, पर दूसरा है कि जो बड़े कंपनीज हैं वो इस देश के सभी रिसोर्सेज पे, प्राकृतिक रिसोर्सेज पे, जो ऑनलाइन इंटरनेट इन सब चीज़ों पे उन्हीं का कब्जा हो, पब्लिक सेक्टर भी ना रहे और छोटे छोटे जो प्रोवाइडर्स हैं वो ना रहे, उसी का हिस्सा है जो इन्होंने ये फार्म जो ये तीन लेजिस्लेशंस किए, वो एक तरह से इंडिया बड़े कॉरपोरेशंस अब तय करेंगे कि किसान को क्या उगाना है। तो अगर कोका कोला को पोटैटो चिप्स बनाने हैं तो मतलब हजारों एकड़ में किसान पोटैटो चिप्स बनाएंगे वगैरह वगैरह। तो ये जो कॉरपोरेटाइजेशन ऑफ एग्रीकल्चर है, मैं मानता हूँ कि अभी किसानों की हालत इतनी बुरी है और हम जो 20 साल से देख रहे हैं कि वो आत्महत्या कर रहे हैं लाखों, उनको उनका हल तो दूर, ये और ज़्यादा उनको एक तरह से मल्टीनेशनल कंपनीज के जो और अदानी और अंबानी जैसे लोगों के मुट्ठी में एक तरह के वो खिलौने रह जाएंगे, इसलिए वो लड़ रहे हैं। लेकिन सरकार उस तरह से उनको दबा नहीं पाएगी जैसे उन्होंने मुसलमानों को दबाया है या ह्यूमन राइट्स डिफेंडर्स को दबाया है, क्योंकि देश की बहुत बड़ी बहुसंख्या वो है। ऑल्दो द ग्राफिटी ऑन द वॉल्स हैव स्टार्टेड टू फेड आउट, द हॉरर्स ऑफ 15th December आर स्टिल अफ्रेश इन द मेमोरीज ऑफ स्टूडेंट्स।